आपने तो ये वायरल प्रोडक्ट जरूर देखा होगा। ये 3 पीस के सेट में आता है और पूरी तरह ट्रांसपेरेंट होता है, इसीलिए आपको पता भी चल जाता है कि इसके अंदर क्या रखा हुआ है। इसके साथ आता है मजबूत लॉकेबल फीचर जो इसे पूरी तरह एयरटाइट बना देता है, जिससे खाना लंबे समय तक फ्रेश रहता है। अब चलो देखते हैं अमेज़ॉन पर ये कितने का बिक रहा है। अमेज़ॉन पर एक सेलर इसे लगभग 499 का बेच रहा है, और लेकिन यही सेम प्रोडक्ट हमारा ब्रांड क्लाइडो सिर्फ 399 में दे रहा है। अगर आपको भी ये 3 पीस कंटेनर सेट लेना है तो कमेंट कीजिए, मैं आपको इसका लिंक शेयर कर दूंगा।